गुरुजी, छत पर किसी के चलने की आवाज़ आना, हमें बहुत ज़्यादा डर लगना और हमें ऐसा महसूस होना कि हमारे पास में कोई है, तो इसका क्या कारण होता है? देखिए, इसका कारण ये होता है कि आपके घर में या आप जहाँ रहते हो वहाँ पर कोई नेगेटिव एनर्जी आ गई है। किसी ने ऐसी क्रिया करके कोई नेगेटिव एनर्जी आपके भेज दी है, जैसे कच्चा कलवा, भूत प्रेत पिशाच या जो भी उसने सिद्ध कर रखा है, जिन्न वगैरह जो भी उसने आपके ऊपर भेज दिया है। देखिए, एक उपाय बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको एक कागज़ लेना, उसके ऊपर 7 टिक्की मेहंदी की और 7 सिंदूर की आपको लगानी है। एक अंडा लेना, उसके अंदर रख करके 7 बार आपको अपने परिवार के सभी सदस्यों के ऊपर या जिसको ज़्यादा डर लगता है या महसूस होता है उसके ऊपर घुमाना है। संध्या काल में चौरस्ते के अंदर आपको रख के आना है। 7 दिन आपको करना है, आपको महसूस होना बंद हो जाएगा, डर लगना बंद हो जाएगा।